हे हाय व्हाट्सअप पीपल। सो वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। सो आप सभी को गुड मॉर्निंग, जय जोहार, जय आदिवासी। तो કેમ છો તમે બધા મજામાં? तो आई होप कि आप बढ़िया होगे। सो अभी प्यारी सी मॉर्निंग हो रही है और सूरज दादा भी अभी बाहर आ रहे हैं। सो आपको दिखाता हूँ, थोड़ा जूमिंग करके दिखाना पड़ेगा क्योंकि मैं अभी मेरे टेरेस पे बैठा हुआ हूँ। देखो वो सूरज दादा बाहर आ रहे हैं। सो ये पीछे एक रिवर है, देख सकते हो आप, छोटी सी रिवर है और ये मेरा गांव है। तो एक प्यारी सी मॉर्निंग और गांव की सुबह के साथ आप सभी को मिलते हुए बहुत अच्छा लग रहा है। और गांव की जो मॉर्निंग रहती है ना दोस्तों, एक पूरी मतलब बहुत ही फुल एनर्जी के साथ रेड बुल की तरह होती है। अभी मॉर्निंग होती है ना तो बहुत अच्छा लगता है गांव की मॉर्निंग। चारों तरफ पक्षियों की किलोल की आवाज़, ठंडी सी हवा और एक अच्छे से एटमॉस्फेयर और अच्छे से वातावरण के साथ गांव की नाइस और एक बहुत ही बढ़िया मॉर्निंग होती है। तो अभी अपने खेत से सब कोई खेत में जा रहा है जल्दी, कोई उठ के अपने घर का आंगन को सफाई कर रहा है, कोई बैल या भैंस गाय का गोबर उठा रहा है। ऐसे एक मॉर्निंग के साथ गांव की होती है और प्यारी सी मॉर्निंग के साथ मज़ा आ रहा है। सो अभी मैं अपने टेरेस पे बैठा हूँ। तो ये मेरा टेरेस है, ये इसको हमारे यहाँ गज्जा बोलते हैं, जो सीमेंट के एक फॉर्मा रहता है सीमेंट का, उसके अंदर सीमेंट भर के इसको रेडी किया जाता है। और ये बालू है, रेती, और इसका भी उपयोग इसको बनाने में होता है। सो अभी बढ़िया है और मिलते हैं।